ये पत्थर कोई सजावट नहीं था, ये हर रसोई में था और इसकी जगह आज भी कोई मशीन नहीं ले सकती। इसमें पीसा जाता था, धीरे दबाकर, ना काटकर ना जलाकर, ताकि स्वाद भी रहे और ताकत भी। मशीन तेज घुमाती है, गर्म कर देती है और पोषण मार देती है, लेकिन पत्थर सिर्फ दबाता है तो रस जिंदा रहता है। इसीलिए उस खाने से पेट भारी नहीं होता था, नींद नहीं आती थी और दवा घर में कम पड़ती थी। जो चीज शरीर समझता है वही सदियों चलती है। ऐसी असली बातें यहीं मिलेंगी, तो जुड़े रहिए हमसे।